संगत जी, जी जैसे किसी सरकारी मकान में क्वार्टर में किसी की ट्रांसपोर्ट सतसंगत जी ट्रांसफर होगी बदली होगी तो उसको नया क्वार्टर मिल गया सतसंगत जी, जी नए शहर में गया, गया नौकरी करने और उसने जाकर जा क्या देखा कि भाई जो मकान है ना सरकारी मकान मिला बड़ी गंदगी सतसंगत जी उसके अंदर जो बाहर घास ना कोई घास गार्डन में ना कोई पेड़ ना कोई पौधा तो किया, तो किया क्या किया जी, जी पति पत्नी पती ने, ने सबसे पहले से तो घर तो भार तो भार भार की सफाई की सफाई करने के बाद भाई वो रंग लेके आए पेंट लेके आए उन्होंने पेंट किया अपने पैसों से सातसंग जी महंगे महंगे पौधे लगाए फूलों के पौधे लगाए फल के लगाए और गुरु रूपी प्यारी सातसंग जी घास भी लगा दिया और उनके जो पड़ोसी थे ये सब देख रहे थे उनके पास, पास आए अरे भाई आप पागल हो गया क्या? नहीं जी, क्या, नहीं जी क्या, क्या हो गया अरे, अरे सरकारी मकान, मकान के ऊपर इतना पैसा, पैसा खर्च कर, कर रहे हो जब सर, सर, सर आपने रहना, रहना नहीं छह महीने बाद साल पास दो साल बाद आपने चले जाना है तो इतना पैसा किस लिए खर्च कर रहे हो इस मकान के ऊपर सरकार चाहेगी तो रंग करवा देगी आप क्यों जेब से खर्च कर रहे हो जी उनका जवाब पता क्या था ਵਹੀ ਜਵਾਬ ਜੋ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਦਿਆ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਭੀਮਰਾਮ ਬੇਦਕਰ ਜੀ ਨੇ ਦਿਆ ਔਰ ਕਿਆ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਕਿ ਬੇਟਾ ਹਮੇ ਪਤਾ ਹੈ ਹਮ ਇਸ ਮਕਾਨ ਮੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਨਹੀਂ ਨੇ ਪਰ ਜਬ ਹਮ ਇਸ ਧਰਤੀ ਇਸ ਮੇ ਆਏ ਹੈ ਨਾ ਮਕਾਨ ਮੇ ਬੇਟਾ ਗੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਥੀ ਯਹਾਂ ਪਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਾਰੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਸੁੱਕੇ ਪੜੇ ਤੇ ਸਾਸੰਗ ਜੀ ਪੇੜ ਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਪੌਦਾ ਤਾਂ ਘਾਸ ਵੀ ਸੁੱਕੀ ਹੋਈ ਥੀ तो गुरु रूपी प्यारी सात संगत जी जब, जब कोई नया, नया आएगा, आएगा ना बेटा हम तो चले जाएंगे छह महीने बाद, बाद साल बाद दो साल, बाद, साल बाद, बाद चले जाएंगे, जाएंगे। पर जो नए आएंगे ना, ना उनको एक, एक सुंदर सा मकान मिलेगा इसमें गंदगी नहीं मिलेगी अब गंदगी हमने निकाल दी देखो कितने सुंदर सुंदर यहाँ पर पौधे लगाए हमने पेड़ लगाए और बेटा देखो आज फलों के सात जी फल के बूटे लगाए फल के प्लांट्स पौधे कल को बेटा ये बड़े होंगे तो जो भी रहने आएगा वो फल खाएगा तो सात संग जी अब गुरु रविदास महाराज जी ने इस धरती पे क्या किया परमानेंट तो वो भी नहीं थे शरीर छोड़ना पड़ा गुरबाणी के रूप में आज भी हमारे साथ जोत में जोत मिली उनकी पर जाने से पहले सात संग जी भारत की गंदगी साफ करके गए जात पात की गंदगी किसने साफ की गुरु रविदास महाराज जी ने साफ की गुरु नामदेव महाराज जी ने गुरु नानक, नानक साहब ने गुरु कबीर महाराज जी ने, ने, ने साफ की उनको, उनको पता था परमानेंट नहीं है डेढ़ साल गंदगी साफ, साफ करते रहे ये छुआ छूत जात पात कर्म कांड वहम भरम सत्संग जी नहीं सोचो आप सोचो अगर गुरु रविदास महाराज जी बाबा साहब ना आते तो आज भी हम गंदगी में रह रहे होते सत्संग जी आज भी जो सोने सोने सुंदर सुंदर पेड़ पौधे लगाएंगे ये हमारे गुरुओं के लगाए बाबा साहब के लगाए यही गंदगी को साफ किया बाद में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेदकर जी ने जरा सा सोचो जी अगर उनको भी पता था परमानेंट तो हम भी नहीं है मरना तो हमने भी है जाना तो हमने भी है क्यों ना जाने से पहले इसकी सफाई कर जो शास जी जो भी मकान में रहता होता है उसका फर्ज बनता है कि भाई, मैं, भाई सफाई मैं सफाई रखूं, रखूं। क्योंकि जो, जो आने वाले होंगे उनको सफाई मिले अगर गुरु रविदास महाराज जी भी गंदगी, गंदगी, में, गंदगी में रहते गंदगी रहते, में रहते, दे रहते, दे रहते में सफाई ना करते ना पेड़ पौधे ना लगाते तो सत्संग जी ये मकान आपको गंदा ही मिलना था गंदगी से भरा हो रहा आज जात पात सत्संग जी बहुत कम है पर बहुत कम है ऊंच नीच की भावना रखते होंगे मन में लोग बाहर नहीं निकाल सकते गैर कानूनी आज, आज देखो सात जी, जी कितने मेरे भाई बहन गरीब घरों के, के नौकरियां हैं बड़े बड़े बिजनेसमैन है दुकानें चला रहे मेडल भी लेके आ रहे हैं संग जी लगभग हर टीम में जो वो लोग हैं जिनको दबाया गया था तो सोचो कभी सातसंग जी गंदगी किसने साफ की अगर जात पात खत्म ना होती तो कहां से समानता मिल जाती